हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं मनोज राम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। तेरी सीने से लग कर तेरी आरजू बन जाऊं, तेरी सीने से लग कर तेरी आरजू बन जाऊं, तेरी सांसों से मिलकर तेरी खुशबू बन जाऊं। फासले ना रहे कोई तेरे मेरे दरमियां, फासले ना रहे कोई तेरे मेरे दरमियां। मैं ना रहूं बस तू ही तू बन जा, मैं ना रहूं बस तू ही तू बन जा।